पहाड़ों और जंगल से घिरा एक खूबसूरत गांव। लियो, माया, बेन और टीना नदी के किनारे खेल रहे हैं। लियो, देखो, जंगल में एक चमकती हुई रोशनी है। लियो सभी को रोशनी के स्रोत का पता लगाने के लिए मना लेता है। वे अपना बैग पैक करते हैं और निकल पड़ते हैं। फ्लैपी, उनका पालतू तोता, उत्साह से उड़ता है। एडवेंचर, स्क्वैक, जब वे जंगल में प्रवेश करते हैं तो उन्हें रंग बिरंगे पक्षी और जानवर दिखाई देते हैं। एक हिरण आता है और कहता है, रोशनी किसी रहस्यमयी चीज की ओर ले जाती है। एक बड़े पेड़ की शाखा पर उन्हें ओली नामक एक बुद्धिमान उल्लू मिलता है। ओली पूछता है, क्या तुम मेरी पहेली हल कर सकते हो? पहेली, मेरे पास पंख हैं लेकिन मैं उड़ नहीं सकता। मेरे पास रंग है लेकिन चमक नहीं सकता। मैं कौन हूँ? माया, एक मोर। ओली, सही, मेरे पीछे आओ। वे एक रंगीन झरने पर पहुंचते हैं जहां टूकेन, तोते और दूसरे पक्षी गा रहे हैं। एक शरारती बंदर बेन का नाश्ता चुरा लेता है। बेन उसका पीछा करता है। एक हाथी पानी छिड़कता है, बंदर को रोकता है और नाश्ता लौटाता है। उन्हें नक्काशी वाली एक विशाल चट्टान मिलती है जो उन्हें अगले रास्ते की ओर इशारा करती है। वे एक मगरमच्छ द्वारा संरक्षित पुल पर पहुंचते हैं। मगरमच्छ, आपको पार करने के लिए नृत्य करना होगा। हर कोई अजीब तरीके से नाचता है और मगरमच्छ हंसता है और उन्हें जाने देता है। एक पहाड़ी पर चढ़ते समय वे एक आलसी भालू को रास्ता रोकते हुए देखते हैं। टीना, उसे धीरे से जगाओ ताकि वह गुस्सा ना हो। भालू जाग जाता है और उन्हें शहद देता है। भालू, यह ले लो, यह बाद में तुम्हारी मदद करेगा। वे चमकते हुए जुगनू से भरी एक गुफा में प्रवेश करते हैं जो उनके रास्ते को रोशन करती है। गुफा के अंत में वे एक बुद्धिमान कछुए से मिलते हैं। कछुआ, अगला रास्ता चुनौतीपूर्ण होगा। वे एक चालाक लोमड़ी का सामना करते हैं जो उन्हें गोल गोल घुमाकर भ्रमित करने की कोशिश करती है। माया कहती है, हमें उसे मात देने की जरूरत है। वे भालू से शहद लेकर लोमड़ी का ध्यान भटकाते हैं। वे चमकते प्रतीकों से सजे एक रहस्यमयी दरवाजे पर पहुंचते हैं। वे दरवाजा खोलने के लिए प्रतीकों को इंद्रधनुषी पैटर्न में व्यवस्थित करते हैं। वे एक जादुई बगीचे में प्रवेश करते हैं जहां जानवर बात कर सकते हैं। एक सुनहरा पक्षी प्रकट होता है और उनका स्वागत करता है। आपने परीक्षा पास कर ली है। सुनहरा पक्षी उन्हें अपने गांव में लगाने के लिए जादुई बीज देता है। वे बगीचे में खेलते हैं और नए जानवर दोस्त बनाते हैं। ओली उन्हें याद दिलाता है कि वापस लौटने का समय हो गया है। ओली, चलो वापस चलते हैं, तुम्हारा गांव इंतजार कर रहा है। हिरण और पक्षियों को अलविदा कहते हुए जंगल से वापस लौटते हैं। गांव में वापस आकर वे जादुई बीज लगाते हैं। बीज जादुई पौधों में विकसित होते हैं जो पूरे गांव को सुशोभित करते हैं। ग्रामीण खुशी से जश्न मनाते हैं। फ्लैपी कहता है, ओली उन्हें विदा करता है। दुनिया रहस्यों से भरी है, खोज करते रहो। जादुई पौधों से सुनहरे फल उगते हैं जो ग्रामीणों को आश्चर्यचकित करते हैं। लोमड़ी गांव में घुस जाती है और एक मजेदार दृश्य बनाती है। भालू गांव का दौरा करता है, बच्चों के साथ हंसता और खेलता है। कछुआ धीरे धीरे गांव में आता है और मजाक करता है। मुझे यहाँ आने में थोड़ा समय लगा। सभी लोग कहानियां सुनने के लिए गांव के केंद्र में इकट्ठा होते हैं। सुनहरा पक्षी आसमान से देखता है और कहता है, तुमने अपने गांव को बदल दिया है। फ्लैपी एक नया गाना गाता है। एडवेंचर क्लब स्क्वैक, माया जादुई बगीचे से फल इकट्ठा करती है और उन्हें सभी के साथ साझा करती है। गांव रात में जश्न मनाता है, जुगनू दृश्य को रोशन करते हैं। ओली कहता है, यह एक यादगार रात है। लोमड़ी मदद मांगती है और सभी से दोस्ती कर लेती है। लियो कहता है, यह अब तक का सबसे बेहतरीन रोमांच था। टीना आगे कहती है, हमें अगली बार और जगहों की खोज करनी चाहिए। बेन मजाक करता है, लेकिन अगली बार मैं और ज्यादा स्नैक्स लाऊंगा। पौधों से निकलने वाली सुनहरी रोशनी गांव को रोशन करती है। सभी जानवर एक बड़ी पार्टी के लिए इकट्ठा होते हैं। माया कहती है, अगली बार हम कुछ नया लाएंगे। नए रोमांच हम सभी का इंतजार कर रहे हैं। गांव की पृष्ठभूमि में हर कोई हंसता और मुस्कुराता है। शीर्षक स्क्रीन दिखाई देती है